besties, finally I bought my first Prada. आपको पता है इसके अंदर ग्लासेस है, उसके दिखाने से पहले अपने लेंस उतारती हूँ। मैं प्रॉपर अंधी हो चुकी हूँ, बट आई एम गोना ओपन दिस। This is, see this, oof, Prada. These are the glasses. मेरे नंबर बढ़ चुके हैं by the way. And look at this side में भी Prada, and इस अंदर भी इसके Prada है. My God, this looks so classy. Oh, finally मैं अंधी नहीं हूँ, मुझे दिख रहा है. एंड इसकी कूल बात दिखाती हूँ. अब आप नोटिस करोगे तो ये ब्राउन हो गए हैं. बेसिकली ये धूप में सन ग्लासेस बन जाते हैं. इन्हें कुछ कहते हैं, मैं भूल गई हूँ. तो these are my new Prada. Let me know आपको कैसा लगा.